इंडिया में एक ऐसा विलेज है जहां लोगों को एक दूसरे पर इतना भरोसा है कि यहाँ दुकान भी बिना किसी इंसान के चलती है। ये है नागालैंड का जुले के विलेज। नागालैंड के विलेजेस में ये चीज़ देख रहा हूँ कि यहाँ पर सेल्फ पेमेंट शॉप्स हैं जहाँ पर कोई इंसान नहीं होता। बस आपको जो भी अपनी चीज़ चाहिए आप उसे उठाइए और उसका प्राइस देखिए। वो लोगों पर भरोसा करते हैं कि लोग जब उठाएंगे सामान तो वो उसके अंदर कैश बॉक्स में उसका सही प्राइस डालेंगे। यहाँ पर इतना ज़्यादा ट्रस्ट, इतना ज़्यादा लॉयल्टी है विलेज में, किसी आदमी के खड़े होने की ज़रूरत नहीं है दुकान पे।